यार ये रेंज रोवर है 2018 मॉडल। मैंने वो 1-2 दिन पहले इसका वीडियो भी लगाया था। गाड़ी का अल्हम्दुलिल्लाह फर्स्ट क्लास है। मेरे से सही है। पहले गाड़ी मिसिंग करती थी, इसके इंजेक्ट को क्लीन कराए। यहाँ देखिए, ये चलते हैं लाइव डाटा में, वहाँ क्या चल रहा है वहाँ चेक करते हैं। गाड़ी फर्स्ट क्लास है। 20,000 RPM स्टे वन प्लेस। ये आ गया हमारा लाइव डाटा। 8 सिलेंडर फर्स्ट क्लास है, बिल्कुल फर्स्ट क्लास। नंबर 8 में थोड़ा सा भी है अभी भी। चलो इसको देखते हैं और डबल कोड में देखते हैं यहाँ क्या चल रहा है। हाँ, वहाँ से एयर फ्लो, वो मैंने फ़िल्टर नहीं लगाया हुआ है आगे, इसकी वजह से आ रहा है। अभी कंप्लीट करते हैं, उसके बाद देखते हैं गाड़ी।